रिश्ते निभाने के मामले में ना मैं शुरू से ही इमोशनल हूँ। इनफैक्ट बहुत इमोशनल हूँ। और मेरी लाइफ में जो सबसे खास रिश्ता है ना, वो है मेरी दादी का रिश्ता। मेरी अनमोल रतन मेरी दादी, जिन्होंने ना हमें सबसे ज्यादा प्यार दिया। हमारे लिए भी ना वो हमारी मम्मी से पहले थी, क्योंकि वो इतना प्यार जो हमें करती थी। कोरोना काल में ना उनकी डेथ हो गई। उनके आखिरी समय में ना हम मिल भी नहीं पाए। हमारे घर की वो जड़ थी वो, जिनसे ना हमारा पूरा फैमिली ट्री बना था। उनके आखिरी वक्त में उनसे न मिलने का अफसोस ना शायद मेरी जिंदगी से कभी नहीं जाएगा। एटलीस्ट जब तक मेरी लाइफ है। मैं हमेशा ना ये सोच के रात को सोती हूँ कि काश आज मेरी दादी ना मेरे सपने में आ जाए।